हेलो गाइस, इस वक्त सुबह के 7 बजे हैं। मैं करीब ही पार्क में आया हूँ ताकि मॉर्निंग वॉक कर सकूँ। ये देखिए, बहुत मजा आ रहा है। गाइस, पार्क में ब्यूटीफुल फ्लावर्स है और बर्ड्स की आवाजें सुनाई दे रही हैं। यहाँ पर कुछ फैमिलीज भी आई हैं, बच्चे झूला झूल रहे हैं। गाइस, यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड हमारी सिक्योरिटी कर रहा है। चलो झूले पर झूले, मुझे बहुत मजा आ रहा है। मैंने वहाँ बच्चों के साथ झूला झूला। गाइस, वो देखिए मंकी झूल रहा है। गाइस, यहाँ पर एक लेक भी है जिसमें मोटर बोट्स भी हैं। चलो मेरे साथ। वाह, कितना साफ है। लेक में फिश भी है। चलो वहाँ चलते हैं। वाह, कितनी अच्छी जगह है। गाइस, ने लेक में मोटर बोट बैठ कर जा रहा हूँ।